हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर रुचि गर्ग आज आपके सामने फिर से अपना एक नया क्लिनिकल एक्सपीरियंस लेकर के आई हूँ। जैसे मैं आप लोगों के साथ अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस शेयर करती रहती हूँ जो मुझे क्लिनिक में मिलते हैं। ये जो क्लिनिक में हमें एक्सपीरियंसेस मिलते हैं ये हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। रियल लर्निंग हमारी पेशेंट और क्लिनिक ही होती है। मैंने आपसे पिछले वीडियोस में भी अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस शेयर किए हैं। होप करती हूँ कि आपको उन सब से हेल्प होगी या कुछ ना कुछ नया सीखने मिला होगा। ये जो मेरा क्लिनिकल एक्सपीरियंस है इसको क्रियोजोटम मेडिसिन मैंने दी थी। इस केस में मैं आपसे शेयर करती हूँ कि किस तरीके से मैं इस मेडिसिन तक पहुँची, क्या केस था, पेशेंट किस तरह आकर के पेशेंट ने अपनी कंप्लेंट बताई। ये केस क्योर हो चुका है क्योंकि एक्यूट केस था और कुछ दिनों पहले मेरे पास ये केस आया। पेशेंट ने कहा डॉक्टर बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है। मैं किसी फंक्शन के लिए बाहर गया हुआ था, गर्मी का सीज़न है तो एसी में गया, फिर वहाँ जा कर के ठंडा पिया और उसके ऐसा कुछ दिनों तक लगातार होता रहा क्योंकि कंटिन्यू शादियाँ थी। तो ऐसा कुछ दिनों तक लगातार होता रहा और उसके बाद से मुझे ये प्रॉब्लम शुरू हुई है। मुझे अभी बहुत तेज खांसी आती है। खांसी इस तरीके से आती है कि बेचैनी होने लगती है। खांसते खांसते बेचैनी होने लगती है। मैंने एलोपैथी मेडिसिन भी ले ली 2-3 जगह से, मुझे किसी भी प्रकार का कोई रिलीफ नहीं मिला, 1% भी आराम नहीं मिला। मैंने उनको सबसे पहले उनका केस लिया और मेरे माइंड जो टोटलिटी बनी और जो मेरे माइंड में मेडिसिन आई वो आई आर्सेनिक। मैंने दिया पर कोई भी रिलीफ नहीं मिला। मैंने भी उनको 2-3 बार मेडिसिन चेंज करके दी बट नो रिजल्ट, 1% भी रिजल्ट नहीं मिला उनको। देन थर्ड टाइम वो मेरे पास फिर से आए। उन्होंने बोला डॉक्टर बिल्कुल भी आराम नहीं है, मेरी हालत खराब हो रही है, इतनी ज्यादा खांसी आ रही है मुझे। मैं लेट भी नहीं पाता खांसी की वजह से। जैसे मैं लेटता हूं तो मुझे उठ करके बैठना पड़ता है, इतनी ज्यादा खांसी आती है मुझे। मेरा सोना मुश्किल हो गया है। मैंने उनको बोला कि मेरी दवाइयों से भी आपको आराम नहीं मिल रहा, किसी और एलोपैथ डॉक्टर को दिखा लीजिए। उन्होंने बोला डॉक्टर मैं ऑलरेडी दिखा करके आया था और 2-3 बार मैं एलोपैथी ले चुका हूँ, मुझे कोई आराम नहीं मिला। और एकदम अपसेट होकर के कहा कि नहीं मुझे अब कहीं नहीं जाना, आप ही मुझे दवा दो। मैंने बोला मैंने भी आपको दवाइयाँ दी हैं पर आराम नहीं मिल रहा, हो सकता है कहीं कोई और प्रॉब्लम नहीं हो। तो उनकी वर्डिंग थी डॉक्टर मैं कुछ नहीं जानता, आप ही मुझे दवा दो, मैं कुछ भी नहीं जानता, आपको मुझे ठीक करना है, आप ही मुझे मेडिसिन देंगे और आप ही ठीक करेंगे। मैंने वहां पर रूब्रिक लिया, स्टबबर्न मेरे माइंड में आया क्योंकि जिस तरीके से उनके कहने का तरीका था और जिस तरीके से जो उनकी खांसी थी, जो एक कैरेक्टर रिप्रेजेंट कर रही थी, उसको लेकर के मैंने स्टबबर्न कंसीडर किया, स्टबबर्न लिया। और एक चीज वो जो बार बार कह रहे थे, मैं जैसे ही लेटता हूँ मेरा सोना मुश्किल हो जाता है, मैं जैसे ही लेटता हूँ मुझे खांसी आनी शुरू हो जाती है और इतनी खांसी आती है जब तक कि मैं उठ करके बैठ नहीं जाता, मैं लेट नहीं सकता। मैंने लिया कफ लेइंग एग्रावेशन। एक ही मेडिसिन आ रही थी क्रियोजोटम। शाम को 7 बजे करीब मैंने उनको क्रियोजोटम 30 का एक डोज दिया और
मैं भी उनको काफ़ी सारी इंडिकेटेड मेडिसिन दे चुकी थी, जिस तरीके से उनकी कंप्लेंट शुरू हुई थी, बट कोई आराम नहीं था। तो क्रियोजोटामाई मैंने डाउटफुल रह करके उनको दिया। मैंने कहा देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। सेकेंड डे करीब 11-12 बजे उनका कॉल आता है, डॉक्टर मुझे 70 to 80% आराम है, बहुत आराम है, कल मैं बहुत आराम से सोया। ये जो क्लिनिकल एक्सपीरियंसेस होते हैं ये हमें सिखाते हैं अनप्रेजुडाइज होना। इस तरीके से हमें प्रिस्क्रिप्शन करना चाहिए। हम प्रेजुडाइज हो जाते हैं तो हमारा प्रिस्क्रिप्शन अफेक्ट करता है। बहुत ब्यूटीफुली एक सिंगल डोज से पेशेंट को इतना आराम मिला, इतना वंडरफुल रिलीफ कफ के केस में। आई डोंट नो कि कितने डॉक्टर्स ने कफ के केस में क्रियोजोटम को प्रिस्क्राइब किया होगा, बट मैं अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस में फर्स्ट टाइम मैंने कफ के केस में क्रियोजोटम का यूज किया। आप लोगों को, आई होप आप लोगों को हेल्पफुल होंगे ये क्लिनिकल एक्सपीरियंसेस जो मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, आपकी प्रैक्टिस लाइफ में हेल्प करेंगे। कीप लर्निंग। थैंक यू सो मच।